सब्सक्राइब कीजिए कंप्यूटर जीके को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके नोटिफिकेशन सबसे पहले। हेलो, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल कंप्यूटर जीके के अंदर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे केवीएस एलडीसी का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें कितने मार्क्स वालों का सिलेक्शन हो सकता है। जी हाँ, बिल्कुल ठीक सुने, कितने मार्क्स वालों का सिलेक्शन हो सकता है। मुझसे बार बार कमेंट करके पूछ रहे थे कि मेरी कैटेगरी ये है, मेरे इतने मार्क्स आए हैं, मुझे टाइपिंग की प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए। देखिए आपके कितने, आपने एग्ज़ाम दिया है, एग्ज़ाम देने के बाद आपके मार्क्स कितने भी आए, आप इसकी टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना। और प्लीज़ मेरी आज आवाज़ थोड़ी ख़राब लग रही होगी आपको, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ख़राब है कल से और आज भी है, इसलिए आपको ऐसी ही आवाज़ सुनने को मिलेगी। और इसलिए आपको रेगुलर वीडियोस नहीं मिल रही हैं, रेलवे ग्रुप डी की भी वीडियो नहीं मिल रही हैं, क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब है। सो अभी देखते हैं। हाँ, तो हम बात कर रहे थे केवीएस एलडीसी में कितने मार्क्स वाले हो सकते हैं पास, और उनका जो है जो वो कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन टाइपिंग टेस्ट में, किनका नंबर आने वाला है, कौन कौन स्टूडेंट्स हैं वो जो हैं ये टाइपिंग टेस्ट देंगे। सो चलिए देखते हैं कितने मार्क्स, 60 वाले, 70 या फिर 80 वाले। इसमें देखिए ये 60 जिनके मार्क्स 60 आएंगे उनका तो इतना कुछ नहीं है। ये जर्नल वाले तो भूल ही जाओ कि 60, जर्नल एंड ओबीसी वाले तो भूल ही जाओ, 60 मार्क्स आएंगे तो उनका टाइपिंग टेस्ट में नंबर आने वाला है, वो टाइपिंग टेस्ट देंगे। हाँ, जिनके 70, ये एससी और एसटी में आपका हो सकता है 62 65 तक, ये 7 तक जो है उनका क्या पता नंबर आ भी जाए। और अदरवाइज़ आपके 70 हैं, 70 के आसपास हैं, 80 तक हैं, तो फिर वो अपनी प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दीजिए टाइपिंग टेस्ट की। ये कोई पूछने की बात नहीं है कि मैं टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दूं। जी हाँ, आप अपनी जो है प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि रिज़ल्ट आने के बाद ये पता नहीं है कितने दिन बाद आपका जो है टाइपिंग टेस्ट हो जाए। ये आपका 1 मंथ के अंदर भी हो सकता है रिज़ल्ट आने के बाद टाइपिंग टेस्ट। इसलिए आप जल्दी अपनी अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, अभी से नहीं आज से ही कर दीजिए, ताकि आप अच्छे से उसको कर पाएँ। और आपको टाइपिंग टेस्ट के ऊपर मैं दूसरी वीडियो डिटेल में दूंगी, मैंने कल भी बोला था, लेकिन मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाई उस पर। यही सब आपको बताना था। आप 70 के आसपास जिसके मार्क्स हैं वो अपना कर सकते हैं अपनी टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट। और आप चिंता मत कीजिए, इतना हार्ड भी नहीं आता। और ये टाइपिंग टेस्ट तो ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि ये आपका एलडीसी का एग्ज़ाम दे रहे हो, लोअर डिवीज़न क्लर्क या फिर कोई भी ये है, इसमें आपका काम ही यही होगा, या फिर आपका कंप्यूटर का काम होगा, इसलिए आपका टाइपिंग टेस्ट तो होना ही ज़रूरी है। ये हो सकता है आपको ऐसा काम मिल जाए पूरे दिन आप कंप्यूटर पर कुछ काम करो, इसलिए आपकी टाइपिंग टेस्ट तो होना ज़रूरी ही होगा। और आपके इंग्लिश में 35 वर्ड्स होंगे। 35 वर्ड्स इतने मुश्किल नहीं है। नॉर्मली आप ये देखिए कि हम नॉर्मली टाइप करते हैं बगैर प्रैक्टिस के, तभी हमारे 1 मिनट में हम कितने कर सकते हैं, 20 वर्ड्स तो हमारी स्पीड होती ही है। 45, ये क्या 35 करना कितना इतना मुश्किल भी नहीं होगा हमारे लिए। और आप ये भी तो देखिए, आप मैसेज वगैरह टाइप करते रहते हो व्हाट्सएप पर और वैसे फ़ोन पर कितनी जल्दी करते हो। और आप ये सब हाथों का ही खेल है, आप अपना कंप्यूटर पर प्रैक्टिस कीजिए, अभी से स्टार्ट कर दीजिए जितना हो सके। और यही सब बोलना था आपको। और एक अगले क्या कहते हैं, अगले मंडे से ये अभी मंडे आएगा, एवरी मंडे आपको एक वीडियो मिलेंगी जिसमें आपके कमेंट्स पढ़े जाएंगे और आपके कमेंट्स के मैं रिप्लाई करूँगी, क्योंकि कुछ कमेंट्स ऐसे हैं जिनके रिप्लाई करना कमेंट बॉक्स में मुश्किल हो जाता है। इसलिए एवरी मंडे आपको कमेंट बॉक्स की वीडियो मिलेंगी। आप वो देखना चाहो तो देख सकते हो। आप कमेंट करके बताइए आपको वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए कमेंट बॉक्स की। आपके ही कमेंट उस वीडियो में पढ़े जाएंगे। आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। को नेक्स्ट वीडियो जल्दी प्रोवाइड करा दी जाएगी। नेक्स्ट वीडियो आपकी ये इस पर होगी, टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग उसकी टिप्स दूंगी मैं, कैसे आपको टाइपिंग टेस्ट देना है, कैसे करना होता है, सब कुछ उसमें क्लियर कराया जाएगा। तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय बाय।